कि आपके घर की डोरबेल इतनी स्लो है कि मेहमान इंतज़ार करके चले जाते हैं, तो ये छोटा-सा गैजेट आपके घर को स्मार्ट बना देगा। ये है कोस्टर वायरलेस डोरबेल। इसमें मिलते हैं 32 अलग-अलग टाइम स्टोन, 5 वॉल्यूम लेवल। अपने हिसाब से आवाज़ सेट करें। 1000 फीट तक वायरलेस रेंज, वाटरप्रूफ एंड डस्ट प्रूफ, बारिश में भी काम करेगा। 2 साल तक बैटरी लाइफ। और सबसे अच्छी बात, इसे हाउस, अपार्टमेंट, ऑफिस, शॉप, हॉस्पिटल या गार्डन कहीं भी लगा सकते हो। बस बटन दबाओ और अंदर से घंटी बज जाएगी। ना वायरिंग ना झंझट। प्लग एंड प्ले, 1 मिनट में इंस्टॉल। अगर आपको भी चाहिए ऐसा स्मार्ट डोरबेल तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, अभी चेक करो।